बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आपको इस वक्त स्क्रीन पर एक वीडियो नज़र आ रही है। ये हादसा लाहौर के इलाका मुगलपुरा में वाक़ हुआ है। कार में मौजूद अफराद शादी से घर वापस आ रहे थे कि कार बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ ट्रक के साथ टकरा गई है, जिसके नतीजे में कार में मौजूद अफराद बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि कोई भी अफराद जान की बाजी नहीं हारा और ज़ख्मी लोगों को हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। दुआ है कि अल्लाह ताला इनको सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए।